ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਹਰਜੋਤ ਕੌਰ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਖਬਰ ਪੜਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਸੀਨੀਅਰ ਪੱਤਰਕਾਰ ਸੁਰਿੰਦਰ ਡੱਲਾ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਡੱਲਾ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਹਰਜੋਤ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਡੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਨੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਬੇਸ਼ਕੀਮਤੀ ਸੁਝਾਅ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਨਿੱਜੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਰੇ ਸੁਝਾਅ ਪੜ੍ਹਦਾ ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਹੀ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ। ਡੱਲਾ ਜੀ, ਹੁਣ ਖਬਰ ਲਵਾਂਗੇ ਜੋ ਕੱਲ੍ਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਹੈ ਉਸਦੇ ਉੱਪਰ ਚਰਚਾ ਕਰਨਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਬੇਅਦਬੀ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮਜ਼ਦ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਜੋ ਮਰਡਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਾਮਲੇ 'ਤੇ ਹੁਣ ਕੀ ਅਪਡੇਟ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਿਆਸਤ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਐਕਟਿਵ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਵੀ ਐਕਟਿਵ ਨੇ। ਸੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ, ਕੀ ਅਪਡੇਟ ਹੈ, ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰਿਓ। ਹਰਜੋਤ ਜੀ, ਬੇਅਦਬੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮਜ਼ਦ ਪ੍ਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨਾਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਅਕਤੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਮਰਡਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਨੂੰ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਲਈ ਔਰ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਚੁਣੌਤੀਪੂਰਵਕ ਮੁੱਦਾ ਬਣ ਗਿਆ। ਬੇਅਦਬੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲੇ ਨੇ, ਬਰਗਾੜੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਜਿਹਦੇ ਇਨਸਾਫ ਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਸੰਘਰਸ਼ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਇੱਥੋਂ ਕਰੂੰਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ੍ਹ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹਦਾ ਮਰਡਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੇ ਮਰਡਰ ਦੀ FIR ਲਿਖੀ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਬਿਆਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹਦੀ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਿਆਨ ਨੇ, ਅਗਰ ਉਹਦੀ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਦੇ ਬਿਆਨਾਂ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੀਏ ਤਾਂ ਉਸ ਦੀ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ 2 FIR ਦਰਜ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ 63 ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ FIR ਹੈ। ਹੁਣ ਉਹਦੀ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਬੇਕਸੂਰਾ ਸੀ ਪ੍ਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਔਰ ਝੂਠਾ ਫਸਾਇਆ ਗਿਆ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵੇਲੇ ਝੂਠਾ ਫਸਾਇਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਮਾਮਲੇ ਉਲਝਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਵੇਂ ਉਵੇਂ ਹੋਰ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਚੁਣੌਤੀ ਬਣਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਮਾਮਲਾ ਸੀ ਬੇਅਦਬੀ ਦਾ, ਬਰਗਾੜੀ ਦਾ, ਜਿਹੜੀ ਬਹਿਬਲ ਕਲਾਂ ਉੱਥੇ ਇਹ ਪੂਰੇ ਮਾਮਲੇ ਵਾਪਰੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਦਲਤੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ। 2015 'ਚ ਇਹ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰੀਆਂ ਸੀ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਔਰ BJP ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸਾਂਝੀ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ। ਇਹ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਨਿਬੜ ਨਹੀਂ ਸਕੇ। ਇਹਨਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੁਲਜ਼ਮ ਸੀ ਜਿਹਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾਣਾ ਪਿਆ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਮਰਡਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਹੁਣ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਾਅ ਇਨਫੋਰਸਮੈਂਟ ਏਜੰਸੀਜ਼ ਨੇ ਜਾਂ ਜਸਟਿਸ ਡਿਲੀਵਰੀ ਦਾ ਸਾਡਾ ਮਕੈਨਿਜ਼ਮ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਸਵਾਲ ਖੜ੍ਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਗੱਲ ਸਿਰਫ ਬੇਅਦਬੀ ਜਾਂ ਬਰਗਾੜੀ ਦੇ ਮਾਮਲਿਆਂ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦੀ, ਇਹ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਪਊਗਾ। 84 ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਤਲੇਆਮ ਸੀ, ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਮੁਕੰਮਲ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਮਾਮਲੇ ਅਦਾਲਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਟਕਦੇ ਰਹੇ। ਉੱਥੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਪੱਖਪਾਤਪੂਰਨ ਰਵੱਈਆ ਕੀਤਾ, ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਤਹਿਤ ਜਿਹੜੀ ਪੁਲਿਸ ਸੀ ਔਰ ਜਦੋਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ, ਉਦੋਂ ਬੇਅਦਬੀ ਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਨਾਗਰਿਕ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੋਲੀਬਾਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਉੱਥੇ ਮਰਡਰ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਸੰਗਤਾਂ ਵੱਲੋਂ ਐਲਾਨਿਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਇਹ ਮਾਮਲੇ ਲਗਾਤਾਰ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਬਣਦੇ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਅਤੇ ਉਮੀਦ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਮਸਲਿਆਂ ਨੂੰ ਹੱਲ ਕਰੂਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਚੋਣਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਹਰ ਮੰਚ 'ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਲੜਦਾ ਰਿਹਾ ਬਰਗਾੜੀ ਦੇ ਇਨਸਾਫ ਲਈ, ਬਾਕੀ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਇਨਸਾਫ ਲਈ। ਚਲੋ, ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਆਪ ਹੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਰਤਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਚਿਹਰਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ, ਪਰ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਤਾਂ ਸੀ। ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਲੜਾਈ ਕੀ ਸੀ ਕਿ ਨਾ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਇਨਸਾਫ ਦਿੱਤਾ, ਨਾ ਅਕਾਲੀ BJP ਨੇ ਇਨਸਾਫ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਪਾਰਟੀਆਂ ਸਿਆਸਤ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹ ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਸੱਤਾ 'ਚ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਸੱਤਾ 'ਚ ਆ ਕੇ ਇਹ ਮਸਲੇ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, 7 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, 8 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਜਾਣੇ 4-5 ਦਿਨਾਂ ਨੂੰ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਜਸਟਿਸ ਡਿਲੀਵਰੀ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਡਿਵੈਲਪ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਨਸਾਫ ਦੇ ਸਕੀ। ਅਜਿਹੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਘਟਨਾ ਦਾ ਵਾਪਰ ਜਾਣਾ, ਕੁਝ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਘਟਨਾ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦੇਣਾ, ਇਹ ਸੱਚਮੁੱਚ ਸਾਡੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੀ ਨਾਕਾਮੀ ਹੈ।
और कितने ना कितने जिहड़ियां साडियां जस्टिस डिलीवर करन वालियां एजेंसीज ने, पुलिस है उहदे विच खास तौर पर, और साडियां इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज ने, उन्हां दा पोलिटिकल कंट्रोल होना भी इहदे लई जिम्मेदार है। हजे तक किन्नियां सिट बन चुकियां ने, उस सिट मामलियां नूं मुकम्मल ही नहीं कर पाईयां। अगे भी यह गल किन्नी वारी हुई है कि इस तरह के मामलों के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट बनने चाहिए ने। चोणा तो पहला सारिया पार्टियां कहिंदियां ने कि असी विशेष अदालतां बनावांगे, असी फास्ट ट्रैक कोर्ट बनावांगे। क्यों नहीं हर रोज़ के पद्धर के उत्ते सुनवाई होंगी, डेली बेसिस से सुनवाई हो सकती अगर सरकारां चाहुण तां। हरजोत जी, डेली बेसिस से सुनवाइया होन इस तरह के मामलों दियां। अगर ये मामले झूठे ने मुलजम बरी होन, अगर ये मामले सच्चे ने तो इंसाफ मिले। और हुण जिवें उहदी पत्नी कह रहे ने कि झूठा फसाया गया सी, हुण जिन्हां ने उहनां दा मर्डर कीता है उहनां ने यह मन के मर्डर करता भी ये मुलजम ने, हुण पत्नी कह रही है झूठे फसाए गए सी। सो इस करके ये मामले इन्ने ज़्यादा रलगड़ हो गए, ये मामले इन्ने ज़्यादा आपस दे विच दुचित्ती पैदा करन वाले हो गए कि लॉ एंड ऑर्डर दे लई भी ये मामले चैलेंज बन गए। पुलिस की मौजूदगी दे विच होमगार्ड का जवान सी जिहदे गोली मन्नी लगी, और होमगार्ड के जवानों दियां पंजाब दे विच अपनियां किड्डियां दिक्कतां ने, सरकार उहनां नूं उस तरह की मानता नहीं दिंदी जिस तरह की मानता का होमगार्ड का साडा जवान हक रखता। किन्ने संघर्ष मैं देखे होमगार्ड के जवानों के भी। सो गल मैं बार बार 84 तो शुरू होया सी काम, ना उदो इंसाफ मिलिया ना हुण तक मुकम्मल इंसाफ मिलिया। और जे असी इंसाफ दवांगे तो इस तरीके के रुझान के उत्ते ठल पएगी। सो सरकारां नूं गंभीरता दे नाल, पुलिस नूं निरपक्ष कर देण, सरकारां इंटैलीजेंस एजेंसियां नूं, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसियां नूं निरपक्ष कर देण, दिनां दे विच मामले निबड़ सकदे ने। डे टू डे बेसिस दे उत्ते इहनां दी सुनवाई होवे ते मामले निबड़ सकदे ने। और तुसीं कल जदों उह नौजवान वारदात नूं अंजाम दे के गए सवेरे, मोटरसाइकिल कहिंदे उहनां दे लभ गए, उस तों बाद कहिंदे उह बस ते चले गए। तुसी वेखो पंजाब दे विच असी क्यों नहीं उन्हां नूं काबू कर सकते, एडी साडी माण मत्ती पुलिस है, पंजाब पुलिस दे जवान किन्नियां शहीदियां दे के उन्होंने पंजाब दी एकता अखंडता नूं बचा के रख्या। वाला मामला भी देख लो, वह भज गया सिद्धू मूसेवाले दे मामले च फड़िया सी, पंजाब पुलिस नूं दुबारा लभ्या ही नहीं, दिल्ली पुलिस ने स्पैशल सैल ने उन्हूं अरैसट कर लिया, तो फिर असी उन्हूं दिल्लियों लैके आउने आ अदालत दे जरिए। सो मैनू लगता जिहड़े ये नौजवान भज्जे ने, पंजाब की पुलिस नूं कल ही पहल दे आधार दे उत्ते इस तरह की नाकेबंदी करनी चाहीदी सी कि पत्ता भी ना हिल सके पुलिस की मर्जी बिना, तां ये नौजवान फड़े जाने सी। सो पर हरजोत जी गल फिर उत्थे ही है ना कि लीडरां नूं सुरक्षा इन्नी ज़्यादा दे दित्ती गई है कि थाणियां च साडे पुलिस फोर्स नहीं है। वादे वड्डे वड्डे कीते जांदे ने कि असीं इन्ने लख नौकरियां दे दांगे, कित्थे ने पुलिस मुलाजम साडे कोले। सो इस करके इस पासे ध्यान देने की लोड़ है, केंद्र नूं भी इस पासे ध्यान देने की लोड़ है। पंजाब एक सरहदी सूबा है, पंजाब अगर सुरक्षा के पक्षों खतरे चाहता है पूरे देश के लिए चिंता का विषय बन जाता। और मैनू यह लगता ये तो सियासत ना कि हो जाए, पिछला समा रहा यह जहाँ जदों पंजाब गवर्नरी राज लगते रहे ने, इस तरह घटनावां आधार बना के पंजाब फिर गवर्नरी राज वाले पासे लजाया जा सकता है केंद्र वल्लों। सो पंजाब की सरकार इस गल का भी ध्यान रखे, इनू असी शुद्ध सियासत नहीं कह सकते, ये पिछे कई गंभीर सुरक्षा ना जुड़े सवाल भी ने। सियासत तो हैगी है, साढ़े मुल्क इस तरह दीज़ा तो पोलीटिकल तौर पर घट दिया ने, पर भगवंत मान उन्होंने इस वक्त पहल के आधार के उत्ते गुजरात घट तो पंजाब वाले पासे ज़्यादा ध्यान देने की लोड़ है। गृह महकमा भगवंत मान को है, सो बहुत वड्डा सवाल है जिहड़ा विरोधी धिरां ने भगवंत मान के आले दुआले खड़ा करता। मैं कैप्टन अमरिंदर की गल सोच रहा, सुन रहा सी, अजिहा नहीं है कि भगवंत मान दे राज दे विच ही पंजाब दे विच स्थितियां बनिया ने। कैप्टन अमरिंदर दा राज होवे, प्रकाश सिंह बादल दा राज होवे, प्रकाश सिंह बादल दे राज दे विच भी किन्नी टारगेट किलिंग पंजाब च होई है, कैप्टन अमरिंदर दे राज च भी किन्नी टारगेट किलिंग पंजाब दे विच होई है। पर हुण प्रकाश सिंह बादल दी पार्टी अकाली दल भी और कैप्टन अमरिंदर भी भगवंत मान नूं इस तरीके नाल निशाने ते लै रहे ने भी जिवें भगवंत मान ही फेल हो गया। अजिहा नहीं है, जरूरत है इस वक्त, मैं उही कह रहा, ये हेठले पद्धर की सियासत है। कैप्टन अमरिंदर नूं जिम्मेदारी दिखाउणी चाहीदी है भी असी सारे इकट्ठे हाँ, साडी फोर्स तकड़ी है, असी मिलजुल के इहदा हल लभीए। पर हल कैप्टन ने कित्थों लभना,
मैनू आप नहीं समझ आता ये एनालिसिस मेरा किस पासे चलिया जाता। कैप्टन अमरिंदर तो सोहना खांदा सी भी मैं इंसाफ दूंगा, अकाली दल वाले कहिंदे सी भी असी इंसाफ देवांगे, उन्होंने भी नहीं दिता। साढ़े जजां दीआं रिपोर्टां रुल गईआं, साढ़े इन्ने जजां ने रिपोर्टां कमिशन बनाए जो 84 दे विच इंसाफ की लड़ाई दे नाल होया ना, उही पंजाब च बरगाड़ी बैबल कलां बेअदबी दे मामले च इंसाफ की लड़ाई दे नाल हो रहा माड़ा सरकारी रवैया और ये उहदे नतीजे ने। सो इस पासे इहनूं ठल पाउण दी लोड़ है, सरकारां दी जिम्मेदारी है। पंजाब दे लोक शांति चाहुंदे ने, सारे एकता पसंद ने, अमन पसंद ने, पंजाब च किसी तरह का आपस च भाईचारयां दे विच कमी नहीं है, सारे आपसी मिलवरतन दे विच बैठे ने और सारे चाहुंदे ने कि इस तरीके दीआं घटनावां दा वक्त रहिंदे हल निकले। और अगर इन्हां दा हल निकलेगा तो सानू बहुत सारिया जिहड़ियां चुनौतियां ने उहनां तों असीं बचे रहांगे। ये हुण पुलिस अगे बहुत वड्डी चुनौती है, मैं नाल ये भी जोड़दा, पुलिस नूं ये सारे नौजवान कितना कितें लभणे पैणे ने। फेसबुक ते किसी ने जिम्मेदारी लै ली इस घटना की, मैं उहदे ते नहीं जांदा, ये मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन है। और कल भगवंत मान ने जदों घटना वापरी, हरजोत जी सानू पता है एक उच्च पद्धरी मीटिंग भी बुलाई उन्होंने, हाई लैवल मीटिंग सदी, डी जी पी पद्धर के अधिकारी ने, संजीव कालड़ा आई जी पद्धर के अधिकारी ने, उन्होंने गल भी सुन लीए। संजीव कालड़ा उन्होंने पूरी गल अपनी की कही। ये जड़ा जड़ी वारदात हुई है कोटकपुरा दे विच, इस नूं विस्तारपूर्वक डिस्कस किया गया, उन्होंने दसया गया कि किस तरीके नाल उत्थे अज मॉर्निंग सवेरे करीब 7:30 दे करीब ये प्रदीप जड़ा हैगा उन्हूं मारिया गया, वो की हालात सी उन्होंने सारे दसे गए। और माननीय मुख्यमंत्री जी ने बड़ा क्लीयरली किया है कि स्टेट विच पीस हर हालत विच मेनटेन की जाएगी, कोई धर्म किसी कास्ट कम्यूनिटी किसी का भी होवे क्राइम नू क्राइम की तरह लिया जाएगा, ये नहीं देखा जाएगा ये क्राइम क्यों होया किदा होया, क्राइम इज़ ए क्राइम और किसी भी हालत विच स्टेट दे विच अमन शांति बरकरार रखी जाएगी। वक् वक् जिहड़ियां कम्यूनिटीज़ ने स्टेट दे विच धर्म है इन्हां दे विचकार शांति नू मेनटेन रखा जाएगा। और इस संबंध उन्होंने सानू हदायतां दित्तियां नंबर वन, और अगले हफ्ते होर डिटेल दे विच इस इशू नू डिस्कस करन बारे कहा है, ताकि उदों तक असी होर की अपने वालों सुझाव लैके जा सकते हैं ताकि इस चीज़ नू होर इंप्रूव किया जा सके। डल्ला जी गल करांगे श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के जनरल इजलास दे विच जो 10 मते पास किए गए ने उस बारे जरूर चर्चा चाहांगे, उस उपर जरूर जानकारी चाहांगे। इस दे नाल ही जो यूनिफॉर्म सिविल कोड का विरोध किया गया इस दे उपर भी अपडेट तुहाडे तो जरूर लैना चाहांगे, क्योंकि खबर ए भी ने कि जो कहा गया कि 1 दिसंबर तो संगतां तो कुछ परफॉर्मे भरवाए जाणगे, ये पूरा मामला की है पूरी जानकारी सांझी करियो। हरजोत जी सानूं पता है कि नवां प्रधान चुनिया गया हरजिंदर सिंह धामी, उन्होंने नवें सिरे तो श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान बने ने। जनरल इजलास जिहड़ा होया उहदे विच जिहड़े मते ने वह बहुत अहमियत वाले सी, लगभग 10 मते पास किए गए, इन्हां ते ज़्यादा गल नहीं हुई, इस करके मैं इहदे ते गल करना चाहुंदा। ये जिहड़े मते पास किए गए अति महत्व के मते भी इहदे विच ने, 1 पहली दसंबर तो श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी वालों एक विशेष मुहिम शुरू की जानी है, जिस दे तहत उन्होंने संगत कोलों परफॉर्मे भरवाने ने ते उह पंजाब दे गवर्नर नूं भेजने ने। परफॉर्मियां दे विच एक तां 1984 दी सिख नसलकुशी दा मसला है, अज तक मुकम्मल इंसाफ नहीं है, ये मंगां पंजाब दे पंथक मुद्दियां नाल पंथक हलकियां दे नाल बहुत गहराई दे नाल जुड़ियां होईयां ने। साका नीला तारा ये घटनावां ने जिहड़ियां इन्हां दा लगातार विरोध है। फिर मंग यह है भी इस तरह के मामले दे लई 84 दी सिख नसलकुशी है, साका नीला तारा है, देश की पार्लीमेंट दे विच मुआफ़ी का मता लिया जाए, जनतक तौर पर मुआफ़ी मंगी जाए। ये गल श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के जनरल इजलास दे विच मते दे रूप दे विच प्रवानित की गई। फिर सूबा सरकारां नूं अपील की गई है कि बंदी सिंघां नूं रिहा किया जाए, हालांकि सम्मान करना बनता है देश के प्रधानमंत्री का कि उन्होंने गल तोरी। श्री गुरु नानक देव जी के दे प्रकाश पुरब से कुछ वरे पहला उन्होंने ऐलान किया बंदी सिंघां दी रिहाई का, पिछे जे बीजेपी के सीनियर लीडर ने आर पी सिंह उन्होंने भी यह गल तोरी।
पर सूबे दियां सरकारां नूं मैनूं लगदा प्रधानमंत्री हुणां नूं निजी तौर पर लिखना चाहिए सूबे के मुख्यमंत्रियों कि मेरा ये ऐलान सी और असी पहल दे आधार दे उत्ते सिख भाईचारे नाल संबंधित इन्हां मंगां ते ध्यान दईए। बंदी सिंघां दी रिहाई एक बहुत वड्डा भावनात्मक मुद्दा है पंजाब दे लई और पूरी दुनिया के सिखां दे लई वी ये भावनात्मक मुद्दा है। देश दीआं अदालतां इन्हां मुद्दिआं ते बहुत गंभीर ने, साडीआं सरकारां नूं सूबिआं नूं गंभीर होण दी लोड़ है और अरविंद केजरीवाल उन्हां नूं वी दिल्ली च बहुत इस मसले ते गंभीर होण दी लोड़ है और भगवंत मान नूं वी पंजाब च इन्हां मसलिआं ते गंभीर होण दी लोड़ है। ये अति अहमियत वाले साडे विशे ने। हुण बंदी सिंघां नूं जेलां तों रिहा कीता जावे, जिन्हां दी रिहाई बणदी, पेरोल बणदा, जिन्हां दीआं सजावां लंबीआं हो गईआं, फिर कई सूबियां दे विच भारतीय जनता पार्टी ने यूनीफॉर्म सिविल कोड की गल की है। सो जिहड़ा जनरल इजलास सी श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का हरजोत जी, उहदे विच एक खदशा प्रकट किया है कुछ मैंबरां ने कि पूरे देश दे विच केंद्र सरकार यूनीफॉर्म सिविल कोड की गल अगे तोर सकती है। देखो, मैनू ये लगता कि साडी डेमोक्रेसी इस तरह की है, केंद्र सरकार नूं सारे फैसले सर्वसम्मति दे नाल बनाने चाहिए ने। किसान अंदोलन देख लिया, ताज़ा उदाहरण है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी नूं सॉरी फील करनी पई। ऑर्डिनेंस के जरिए किसान बिल लियांदे सी, कानून बनाता, बाद दे विच किसानां ने प्रवान नहीं किया। अगर सहमति नाल गल तुरी हुंदी, किसानां दी सलाह नाल गल तुरी हुंदी, सूबियां दी सलाह नाल गल तुरी हुंदी, देश इक माहौल बनिया हुंदा कि असीं नवें खेती कानून लागू करने ने ते गल समझ आउंदी सी। हुण जिहड़ा यूनीफॉर्म सिविल कोड का मसला है, इस मसले ते मैनू लगदा भारतीय जनता पार्टी नू सारे सूबियां दे विच लोकां दीआं भावनावां दे मुताबक अगे वधना चाहिए। यूनीफॉर्म सिविल कोड अगर साडा हर सूबा प्रवानित करदा, हर सूबे दे विच यूनीफॉर्म सिविल कोड की भावना का अगर सत्कार हुंदा तो जरूर अगे वधनी चाहिए है, पर इहदे ते गल होनी चाहिए है। हिमाचल दीआं चोणां च वी यूनीफॉर्म सिविल कोड दे लई बीजेपी ने कहा असीं कमेटी बनावांगे, गुजरात दे विच वी ये गल तुरी है। हुण जिहड़ा श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का जनरल इजलास सी, उहदे विच यूनीफॉर्म सिविल कोड है जिहड़ा, उहदा विरोध किया गया। कुछ मैंबरां ने कहा कि यह सानू लगता है कि यह देश नूं एक भाईचारे नाल संबंधित राष्ट्र बनाउण दी दिशा वल कदम है। उंज जिहड़ी साडी डेमोक्रेसी है, साडा मुल्क सारे देशां दा, अगर कोई भाईचारा कहिंदा है कि असीं इहनूं विशेष राष्ट्र बनाउणा है तो वह मंग कोई भी भाईचारा कर सकदा, क्योंकि साडा जिहड़ा कॉन्स्टिट्यूशन है वह सानूं यह इजाजत दिंदा है कि असीं अपने धर्म नूं निरपक्षता दे नाल निर्वहन करिए। उहदा तो जिहड़ा राष्ट्र है साडा, वह साडा समूहिक रिप्रजेंटेशन है, वह साडी सांझी रिप्रजेंटेशन है, किसी एक भाईचारे का राष्ट्र नहीं है, सारे भाईचारियां का राष्ट्र है। हुण कुछ मैंबरां नूं लगदा है कि जिहड़ा यूनीफॉर्म सिविल कोड का कदम है, यह एक विशेष भाईचारे दे राष्ट्र बनाउण दी दिशा वल कदम है, सो इहदा विरोध किया गया। सो यूनीफॉर्म सिविल कोड का विरोध किया है श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के जनरल इजलास दे विच, और यह भी एक वड्डा मुद्दा आउंदे समय दे विच मुल्क च बन सकदा अगर बीजेपी ने इहदे ते संजम दे नाल सारे लोगों की भावना नूं देखदे हुए अगे कदम ना वधाए। और मैनूं यह भी लगता कि इहदे ते आउंदे दिनां दे विच साडे मानयोग सत्कारयोग वकील साहिबान सुप्रीम कोर्ट च वी जाणगे, और जिहड़ा साडा कॉन्स्टिट्यूशन है, साडे कॉन्स्टिट्यूशन दे हवाले दे नाल इह वी मंग हो सकदी है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बैंच सुप्रीम कोर्ट बनावे, तां कि साडे सारे लोगों का जिहड़ा राष्ट्रवाद है, साडे सारे लोगों का जिहड़ा इह राष्ट्र है, उहनूं असीं किवें डिफाइन करिए कि एक भाईचारा यह कह सकदा कि इह राष्ट्र बनू बने, कि दूजा भाईचारा नहीं कह सकता भी साडा इह राष्ट्र बने। सो जदों मौजूदा डेमोक्रेटिक सैटअप है उदों साडा मुल्क है जिहड़ा वह सारे भाईचारियां दा, सो असी एक डेमोक्रेटिक राष्ट्रवाद आ। जदों किसी विशेष भाईचारे दे राष्ट्रवाद की मंग उठी, अगर उठी, कई लोग इहदी गल करदे ने हजे उहनूं बहुत गंभीरता दे नाल लोक नहीं लैंदे, पर अगर ये गल ते डिबेट वधी मुल्क दे विच ते कॉन्स्टिट्यूशनल
डायरेक्शन दे नाल गाइडलाइंस दे नाल इहदे ते गल होनी चाहीदी है क्योंकि साडी डेमोक्रेसी बहुत अमीर डेमोक्रेसी है बहुत जल्दी दे नाल कोई भी फैसला नहीं लेना चाहीदा। डला जी हुण खबर लवांगे लुधियाणा तो क्योंकि लुधियाणा दे जो एक विधायक ने अशोक पराशर पप्पी उन्होंने जिहड़ा उत्थे दा एक गंदे नाले दा जो प्रोजेक्ट चल रहा सी जिसका काम विच विचाले ही रुकिया होया है उस सब नूं लैके अफसरां नूं चेतावनी दे दित्ती है। उन्होंने कहा जेकर रुकिया काम जल्दी ही पूरा नहीं किया जाता तो इसका विरोध करनगे इस नूं लैके जो है प्रदर्शन करनगे। खुद उन्होंने कहा कि कुर्सी डाह के उत्थे बैठ जाणगे रोस प्रदर्शन दे वजो सो काम जल्दी पूरा करन दी ओह गल कर रहे ने कि मामला पूरा। हरजोत जी अशोक पराशर पप्पी ये लुधियाणा दे विच विधायक ने लुधियाणा जिस तक मेरी जानकारी है लुधियाणा सेंट्रल दे विधायक ने और बड़े हरमन प्यारे आगू ने बहुत पुराने सरगर्म ने परिवार है जिहड़ा बहुत पुराने समय तो सियासत च है। हुण इन्हां ने एक बहुत वड्डी गल करती असल च दुखी बहुत ने अशोक पराशर पप्पी इस गल तो कि जिहड़ा शहर दे विचों गंदा नाला निकलदा लुधियाणे दे विचों उहदे आले दुआले उहदे नवीनीकरण दे उहदे शुद्धीकरण दे उहदे दुरुस्तीकरण दे बहुत सारे काम ने जिहड़े रुके पए ने। सो जदों अशोक पराशर पप्पी अफसरां नूं पुछदे ने जां उह देखदे ने कि अफसर बहुत गंभीरता दे नाल इहदे ते काम नहीं कर रहे प्रोजैक्ट रुके पए ने लोक अशोक पराशर पप्पी उहनां कोले शिकायत लैके आउंदे ने। अशोक पराशर उहनां नूं बड़ा बुरा लगदा है कि मैं विधायक हाँ और मेरे हल्के दे विच इस तरह दीयां समस्यावां ने। सो उन्होंने ऐलान करता कि जे एक हफ्ते दे विच काम ना शुरू होए रुके होए तो मैं कुर्सी डाह के रोस जाहर करांगा। सो आम आदमी पार्टी दे जिहड़े असल तौर तरीके ने उन्हां ते आ गए ने अशोक पराशर जी। केजरीवाल साहब भी सानूं पता है सड़क ते कंबल लैके लिट गए सी लोकां दे हक च, उदां नहीं लिटे लोकां दे हक च लिटे सी। अन्ना हजारे का अंदोलन से देखो किड्डा वड्डा सी उस भी केजरीवाल मूहरे से। अन्ना हजारे के अंदोलन वेले भी अशोक पराशर पप्पी होनी इन्होंने बहुत संघर्ष किए। हुण ये कहिंदे मैं कुर्सी डाह के रोस प्रदर्शन करूँगा मैं उत्थे बह जाना है। सो हुण अफसरां दे लई ये बहुत वड्डी चुनौती है। वो कहिंदे पिछलियां सरकारां दे माड़े कम्मां दे नतीजे ने कि अज तक भी बुढ़े नाले का जिहड़ा काम है उहदा नवीनीकरण दुरुस्तीकरण सुंदरीकरण यह सारा कुछ नहीं हो सकिया। इस करके वह कहिंदे मैं तकीद करदा कि अफसर सीधे तौर दे उत्ते रुके हुए प्रोजैक्टां नूं शुरू करन और एक काम निबड़े। इस तरह की गल है जिहड़ी अशोक पराशर पप्पी उन्होंने कई और खूब चर्चा लुधियाणे दे विच उन्होंने इस बयान की। सो डला जी असीं सारे जानते हैं कि कोविड तो बाद लंबे समय तो जो है अमृतसर हवाई अड्डे तो हवाई उड़ाना बंद कीतियां हुई सी। सो हुण चंगी खबर जो आ रही है उस उपर भी जरूर चाहांगे कि आपां जानकारी प्रोग्राम के जरिए दर्शकों नाल सांझी करिए क्योंकि खबरां ने कि 9 अंतरराष्ट्रीय 11 जो ने घरेलू हवाई अड्डिया से सीधिया उड़ाना शुरू कीतियां जा रही ने। सो पूरा वेरवा पूरी जानकारी जरूर सांझी करो। हरजोत जी अमृतसर के श्री गुरु रामदास जी अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डे तो एक चंगी खबर आई है। कोविड तो बाद बहुत सारिया अंतरराष्ट्रीय उड़ाना इतों रुक गई सी। हुण 6 मुल्कां दे 9 अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डिया दे नाल और 11 घरेलू हवाई अड्डिया दे नाल सीधे तौर पर साढ़े अमृतसर के इस बड़े चंगे अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डे के सीधे जुड़न दीयां खबरां आईयां ने। एक चंगी खबर है सर्दियों का मौसम शुरू होने वाला है और जिहड़ा मन्निया जांदा है जिहड़ा एयरलाइन उद्योग दे विच जिहड़ा सर्दियों का असल मौसम है वह नवंबर च शुरू हुंदा ते मार्च के अखीर च खत्म हुंदा। सो इन्हां दिनां दे विच बहुत अहमियत इस इंटरनेशनल एयरपोर्ट की है क्योंकि कई साडियां जिहड़ियां ने उड़ाना ने जिहड़ियां वह इत्थे संपर्क च बणदियां ने। साडे मुल्क दे बहुत सारे लोग जिन्हां ने श्री दरबार साहब मत्था टेकन आना है वो अमृतसर लैंड करते हैं दुनिया के दूजे मुल्कों तो भी आते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि अमृतसर का जिहड़ा अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा है यदि प्रसिद्धि बनी रहे और यदि उपयोगता बनी रहे और साढ़े दुनिया भर के लोग श्री दरबार साहब ये जरिए आके मत्था टेक सकन। सो डला जी इन्हां सारियां खबरां तो इलावा जेकर कोई होर खास खबर भी तुसीं प्रोग्राम के जरिए दर्शकों नाल सांझी करना चाहते हो तो मैं जरूर चाहांगी वो खास खबर भी सांझी करो। अखीर च हरजोत जी मैं एक बार फिर कल जी घटना वापरी है कोटकपुरा के एक व्यक्ति का जोड़ा मर्डर होया उस मामले भगवंत मान ने भी ट्वीट किया पंजाब के DGP ने भी ट्वीट किया विरोधी धिर के लीडर भी ट्वीट कर रहे हैं। अश्विनी शर्मा ने सीधे तौर पर किया कि भगवंत मान साहब पंजाब के लॉ एंड ऑर्डर वाले पास ध्यान देन
भगवंत मान ने कहा कि पंजाब अजिहा सूबा है जिथे हमेशा लिए अमन शांति बरकरार रहती है क्योंकि साढ़े सारे भाईचारे कट्ठे ने। डी जी पी ने भी कहा कि असी फर्जी खबरों तो बचिए, अफवाहों तो बचिए, असी सारे कट्ठे हाँ, अमन शांति इस तरह बनी रहे और असी सारे कट्ठे हो के मुलजमान की भाल करिए। और जरूर मैनू लगता है कि इस तरह घटनावां तो असी सारे पार पावांगे ताकि भविख च जिहियां घटनावां ना होण। सो साडियां सरकारां साडी पुलिस नूं आजाद हथ देणगियां, खुला हथ देणगियां ताकि निरपक्षता दे नाल जांच होवे ते अदालतां दे विच अजिहे मामलियां दे मुलजमां नूं सजावां मिलण। मानो कोई व्यक्ति किसी दे कोई केस चल रहा, ये अदालत ने एक तय करना है कि कौन दोषी है कौन दोषी नहीं है। और ये बड़ी मनभंगी घटना है और ये सरकार का फेलूर है। और इस करके फेलूर है क्योंकि ये सरकार पंजाब तो चल ही नहीं रही, ये सरकार जी दिल्लियों चल रही है और वो पंजाब दे दी संवेदनशीलता नू समझने वाले लोग नहीं है। सर तुसी सिक्योरिटी प्रोवाइड करना गवर्नमेंट का काम होता है और गवर्नमेंट जो है लोगों को सुरक्षित रख ही नहीं सकती, तो वो गवर्नमेंट जो खुद पॉलिटिकल टूरिज्म पे है और कभी गुजरात होते हैं कभी कहीं होते हैं, पंजाब के मुख्यमंत्री के साथ साथ गृह विभाग भी उनके पास है, तो भगवंत मान जी की और केजरीवाल जी की पूरी जिम्मेदारी है। केजरीवाल जी को पंजाब के हालात पता नहीं है, पंजाब के कल्चर को नहीं समझते, इसलिए मेरी इनको गुजारिश है कि पुलिस को अपना काम करने दें, सुरक्षा देना मुख्यमंत्री इधर ध्यान दें और अपनी जिम्मेदारी लें और पंजाब से जो है उनको क्षमा मांगनी चाहिए कि इस तरह के हालात पैदा कर दिए हैं। तो रोज़ हों जी की करिए इस कह कह के थके पर हम सरकार तो सरकार के कण से जू नहीं सरक रही, सी एम साहब कि बाहर ही फिरते रहते हैं, सी एम का और हुक्म सी एम की ड्यूटी बनती है कि वो इतने रहे और लॉ एंड ऑर्डर डिपोजिशन देखे। हालात को किस तरह समझते पंजाब हालात? हालात दिनों दिन माड़े होंगे जा रहे हैं, तो सारी दुनिया क्या जानती है। गवर्नमेंट तो इस्तीफा मंगदा, फेलियर उन्हां दी है। पहला सरकारां ने भी लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल किया, ठीक है एक अद्धा इंसीडेंट कितने हुंदा होना मगर रोज का इस तरह मतलब दिन एक नहीं निकलता। वो शरेआम कोई इधर जिम्मेवारी कर रहा कोई उधर कर रहा, नाले दस देंदे कि सवेरे फलाना ठोकना। मैं किसी का हतैशी नहीं भाई, मैं किसी का हमदर्दी नहीं, मगर कानून है कानून तो लोगों नू सेंस ऑफ सिक्योरिटी तो हो। लार्जर पिक्चर नू वेखो, इनू कले एक अज वाले इंसीडेंट नाल कोट कपूरे नाल कला वेख के या कला एक इंसीडेंट नू अमृतसर दे इंसीडेंट नाल वेख के वो नहीं, मगर ये रिपीटेड ऑफेंस हालात किधर नू जा रहे हैं। मॉडल लेके आए थे हुण पंजाब दा मॉडल गुजरात ते हिमाचल ते करके प्रचार कर रहे ने, सो लॉ एंड ऑर्डर ता पंजाब दा उधर ही हैगा। देखो दिल्ली दा कोई मॉडल नहीं है, दिल्ली दा झूठ दा फरेब दा धोखे दा मॉडल। और ये गल इत्थों स्पष्ट हो गई, चाहे वह कच्चे मुलाजम ने चाहे वह साडी भैण है जिहड़ी टंकी ते चढ़ी सी जिहनूं केजरीवाल, तुसीं ड्रामेबाजी वेख लो, केजरीवाल साहब 500-250 किलोमीटर आना 250 किलोमीटर जाना 5 घंटे का सफ़र तय करते, एक साड़ी धी भैन पंजाब दी नू आपदी भैन कह के जाते कि तू टेंकी ते ना चढ़। 16 की गल सॉरी 21 दी कि जदों साड़ी सरकार बन जू थोनू पक्के कर दे, अज भी बेचारी टेंकी ते हुण केजरीवाल आपदी भैन नू भुल गया कि वोटां लई इन्हां ने भरा भैन बनाए आ सारे, हर रिश्ते का मजाक उड़ाता यार। 2 करोड़ पंजाब के खजाने चो डेली इश्तिहार जा रहा पंजाब, मैं भी मिनिस्टर रहा पब्लिक रिलेशन का, 500-600 करोड़ रुपया जेरा पंजाब अगे करजाई है, तुसीं रोज़ कर्जा लै रहे हो, यू कैन इल अफोर्ड दिस मनी, तुसीं इस इश्तिहार नूं कित्थे खर्च रहे हो? पंजाब के लोगों के भले वास्ते नहीं, आपका प्रचार गुजरात च केरला च हिमाचल च करने वास्ते क्यों लुट्ट हो रही है जी? पंजाब के जहाज की थोड़ू की लड़ पैगी, तुम तो आम आदमी सो, थोड़ू लैंड क्रूजर की लड़ पैगी, 2.5 करोड़ की गड्डी, तुम तो आम आदमी सो, जो चढ़ो साइकिल ते ਐਵੇਂ 5-5 ਕਿੱਲਿਆਂ ਦੀ ਕੋਠੀ ਠੋਸੀ ਤਾਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਭਾਈ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਡੱਲਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪੂਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜੋ ਹੈ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਕੀਮਤੀ ਸੁਝਾਅ ਕੀਮਤੀ ਵਿਚਾਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਮੈਂਟਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਾਂਝੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹਰਜੋਤ ਕੌਰ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿਓ ਜੀ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਧੰਨਵਾਦ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹਰਜੋਤ ਜੀ।